तीन ऐसे ओपन वर्ल्ड कार रेसिंग गेम जिनको खेल के सच में आपका दिल जो है ना गार्डन गार्डन हो जाएगा। तो नंबर 3 पे आता है रैली होराइजन। इस गेम को जो है ना फोर्जा होराइजन का कॉपी भी बोल सकते हो। आपको जो है ना वैसा ही ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिल जाएगा, वैसे ही आपको जो है ना मिशंस देखने को मिल जाएंगे। सो अगर आपको फोर्जा होराइजन को एक्सपीरियंस करना है अपने मोबाइल फोन पे तो आप जो है इस वाले गेम को डेफिनेटली ट्राई कर लेना। सो बात करते हैं नंबर 2 वाले गेम की। तो नंबर 2 पे आता है कार एक्स स्ट्रीट। इस गेम के अंदर जो है आपको हाई ग्राफिक्स के साथ साथ बहुत ही बड़ा ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिल जाएगा जिसको आप फ्रीली एक्सप्लोर कर पाओगे। सो मेरे भाई लोगों ऐसी और गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए प्लीज यार हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना। सो बात करते हैं अपने नंबर 1 वाले गेम की। सो नंबर 1 पे आता है एस्फॉल्ट लेजेंड्स यूनाइट। इस गेम के जो है आपको ग्राफिक्स और कंट्रोल्स बिल्कुल ही कंसोल लेवल का एक्सपीरियंस देने वाले हैं और इन सभी गेम्स को जो है आप एक बार ट्राई जरूर से कर लेना। आपको जो है नेक्स्ट लेवल का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और हाँ जाते जाते प्लीज यार वीडियो को जो है लाइक भी कर देना।